काव्य सात अलग दलग। कवि परिचय। बाळ दोस्तो, अलग दलग ए रास लीलाना प्रसंग नु वर्णन करावता उर्मी गीतना कवि छे श्री बाल मुकुंद दवे। तेमनो जन्म 7 मार्च 1916 मा गुजरात राज्य ना वडोदरा जिल्ला मा आवेला मस्तुपुरा गाम मा थयो हतो। तेमनो मृत्यु 28 फेब्रुआरी 1993 मा थयो हतो। कवि श्री बाल मुकुंद दवे सोन चंपो, अलग दलक अने झरमरिया जेवा बाल गीतो लख्या छे, जेना कारणे एमने कुमार चंद्रक पुरस्कार मळ्यो छे। अलक दलक झांझर झलक रढियाळो जमनानो मल्लक, अलक दलक झांझर झलक रढियाळो जमनानो मल्लक। एथी सुंदर राधा गोरी मुखडो झळके झलक झलक, एथी सुंदर राधा गोरी मुखडो झळके झलक झलक। गोपी भेळो कान घुस्यो छे, ढोलक वागे ढमक ढमक, गोपी भेळो कान घुस्यो छे, ढोलक वागे ढमक ढमक। रुए राधिका छलक छलक, बधा झड़िया पण एक खुटे छे, रुए राधिका छलक छलक। चरितर छे क्या छाना, जाने आँखों मल्लक मल्लक। काने त्याथी दोट मुकी छे, रीत चढ़ी गोपी जन मल्लभ, काने त्याथी दोट मुकी छे, चढ़ी गोपी जन वल्लभ। कदंब छाया खूब झुकी छे, बंसी छेड़े अल्लप झल्लप, कदंब छाया खूब झुकी छे, बंसी छेड़े अल्लप झल्लप। सु
शर जल्लक रढ़ियाणो जमनानो मल्लक एथी सुंदर राधा गौरी मुखड़ू जड़ के जल्लक जल्लक अल्लक दल्लक झांझर झल्लक रढ़ियाणो जमनानो मल्लक एथी सुंदर राधा गौरी मुखड़ू झड़ के झल्लक झल्लक। अल्लक दल्लक झांझर झल्लक रढ़ियाणो जमनानो मल्लक अल्लक दल्लक झांझर झल्लक रढ़ियाणो जमनानो मल्लक एथी सुंदर राधा गोरी मुखड़ू झड़ के झल्लक झल्लक एथी सुंदर राधा गोरी मुखड़ू झड़ के झल्लक झल्लक। गोपी भेड़ो कान घुस्यो छे ढोलक वागे ढम्मक ढम्मक गोपी भेड़ो कान घुस्यो छे ढोलक वागे ढम्मक ढम्मक। रुए राधिका छलक छलक बधा जड़िया पण एक कुटे छे रुए राधिका छलक छलक। तारा चरी तर छे क्या छाना जाने आखो मल्लक मल्लक। काने त्याथी दोट मुकी छे रीस चढ़ी गो बंसी छेड़े अल्लप जल्लप। राधा दौड़े चित्त अधीरे रास रह्यो छे अल्लक दल्लक राधा दौड़े चित्त अधीरे रास रह्यो छे तनाई मल्लक मल्लक।
रढ़ियाणो जमनानो मल्लक एथी सुंदर राधा गौरी मुखड़ो जल के जलक जलक अलक दलक झांझर झलक रढ़ियाणो जमनानो मल्लक एथी सुंदर राधा गौरी मुखड़ो जल के झलक झलक।
अल्लक दल्लक झांझर झल्लक रढ़ियाड़ो जमनानो मल्लक एथी सुंदर राधा गोरी मुखडू झलके झल्लक झल्लक। काव्य समझूती। कवि कहे छे गोपियो अल्लक दल्लक नी साथे साथे रास रमे छे त्यारे तेमनु पगे पहरेलू झांझर झलक झलक चमके छे। गोपियो यमुना नदीना किनारे रास रमे छे। यमुनानो प्रदेश खूबज सुंदर छे पण एथी ए सुंदर राधा देखाय छे। तेनु मुख झलक झलक थाय छे। आभे पूनम चांद उग्यो छे रास चग्यो छे छम्मक छम्मक गोपी भेड़ो कान घुस्यो छे ढोलक वागे ढम्मक ढम्मक। काव्य समझूती। रात्रिनो समय छे आकाशमा चंद्रमा उग्या छे पूनमनी चांदनीमा रास रमाई रह्यो छे। आ वक्ते गोपीओ साथे कनैयो घुसी गयो छे रास रमाय छे ढोलक ढम्मक ढम्मक वागे छे। राधिकानो हार तूटे छे मोती चढ़के चल्लक चल्लक बधा जड़ा पण एक खूटे छे रुए राधिका छल्लक छल्लक। काव्य समझूती। रास बराबर जाम्यो छे त्यारे राधानो गळानो हार तूटी जाय छे। पूनमनी चांदनीमां हारना मोतीओ नीचे वेराया छे। राधा मोती शोधे छे बधा मोती मळे छे परंतु एक मोती न मळता ते रड़े छे। लीधु होय तो आलने काना मोती मारू चल्लक चल्लक तारा चरितर छे क्या छाना जाने आँखो मल्लक मल्लक। काव्य समझूती। राधानु मोती मळतु नहोतु एटले ते सीधी ज काना ने पूछे छे के हे काना ते मारो मोती लीधु होय तो आप। राधा वर्षो थी कन्हैया ने ओळखती होवाथी तेने विश्वास हतो के आ मोती कन्हैया सिवाय बीजू कोई ज न ले। ते तेना चारित्र ने बराबर जाणती हती तेम आँखो मुलक पण कन्हैयानी लीलाओ ने सुपेरे जाणे छे। काने त्यांथी दोट मुकी छे रीस चढ़ी गोपी जन वल्लभ कदंब छाया खूब झुकी छे बंसी छेड़े अल्लप झल्लप। काव्य समझूती। राधाना आक्षेप थी कन्हैया ने रीस चढ़ी तेथी तेणे त्यांथी दोट मुकी अने कदंबना झाड़ पर चढ़ी जाय छे। त्या जईने ते दूर थी आछेरु संभाय ते रीते बंसी वगाड़े छे। राधा दौड़े चित्त अधीरे रास रचो छे अल्लक दल्लक सूर वणाए धीरे धीरे ऊर तणाए पल्लक पल्लक। काव्य समझूती। कृष्ण राधा अने गोपियों ने छोड़ी ने रीस करी चाल्यो गयो हतो पण राधानु चित्त काना ने जोया वगर अधीरु बन्यो हतो। ते दूर वागता बंसीना आवाज तरफ आगळ वधे छे। तेनु हृदय कानानी बंसीना आवाज मां तणाय छे। अल्लक दल्लक झांझर झल्लक रढ़ियाळो जमनानो मल्लक एथी सुंदर राधा गोरी मुखडू झळके झल्लक झल्लक। काव्य समझूती। कवि कहे छे यमुनानो मुलक सुंदर छे गोपियोना झांझर सुंदर देखाय छे पण एथी ए सुंदर राधा छे अने तेनु मुखडू झल्लक झल्लक चमके छे।